ਸੋਣੀਏ ਫੁੱਲ ਆਉਣਦੇ ਸੀ ਨਖਰਾ ਇੰਗਲੈਂਡ ਦਾ मजाज ने कहा है कि बताऊं तुझे क्या है हम नसीं तुझसे कितनी मोहब्बत है मैं जिस दुनिया में रहती हूँ ये उस दुनिया की औरत है. नमस्कार, मैं शोभा अक्षर आप सबका दी संडे पोस्ट में स्वागत करती हूँ, अभिनंदन करती हूँ. हमारा जो कार्यक्रम है दिल से दिल की बात, हमारे साथ हैं दिल से दिल की बात करने के लिए द पंचनामा गर्ल, शी इज इशिता जी. तो इशिता, मोस्ट वेलकम. Thank you so much for having me here. Ishita एक लड़की है जो बी कॉम करती है, कॉमर्स की पढ़ाई करती है, एंड सडनली कॉमर्स की पढ़ाई करते करते बिजनेस वुमेन बनना है, एंटरप्रेन्योर बनना है, लंडन भी चली जाती है वो. डेफिनेटली. और लंडन जाने के बाद ये क्या सीन होता है, यू आर जस्ट कमिंग देयर एंड बी अ सुपर स्टार? Superstar, I don't know, but I'm just still trying. But jaisa aapne kaha, yes, I was studying business, BCom, in Delhi University. And from there, I was thinking I'll go join my dad's business. I went to London. Yeah. Uske baad, I always had this bug that I really want to try in acting. Yeah. But because my family was remotely not even interested, like related to the film industry or anybody in Bombay for that matter, I thought it's too far-fetched. Lekin, maybe God had other plans, so it just happened. I was traveling to Bombay for a serial audition. Imagine, matlab mujhe laga serial mil jaye to wohi bahut badi ho jaye baat ho jayegi. So I was in Bombay and I was shortlisted while I was in Delhi. I came to Bombay for a look test. So there were two girls who were shortlisted. It was one me and one another girl. So wahan se serial mein to nahi hua, but the casting director, that was Vicky Sadana, that time casting for Punchnama, and they were looking for this last character that had to be locked. Rest, all the cast was locked. So they were looking for Charu's character, the eventually that I played. Okay. So I think so. I auditioned, I went back to Delhi, ki dete rehte auditions might not be that lucky, but actually I got really lucky. And I got a call. While I was in Bombay, in Delhi, that, where are you? I said, main wapas chali gayi, since I don't have anybody here, so I came for the audition, aur uske baad I went back to Delhi. Now, you have to come back, because you've been casted in the film, and it's a full-on commercial Hindi feature. So, I could not believe, so I go to my dad that, I think so, I need to go to Bombay, because I got a film. He's like, what? When? That just happened. So, yeah. Great. कहा जाता है जो निर्देशक होते हैं वो कैरेक्टरों की कल्पनाओं को भी परिलक्षित करते हैं अपनी फिल्मों के माध्यम से, और कई बार वो ऐसे कैरेक्टर भी किरदार बना देते हैं जो सच में वास्तविक जीवन में नहीं होते हैं लेकिन प्रभावशाली होते हैं. तो नाउ यू बिकम द पंचनामा गर्ल, तो पंचनामा करने के बाद की लाइफ स्टाइल क्या थी? फर्स्ट ऑफ ऑल, आई एम वेरी ग्लैड दैट आई हैव गॉट दिस टैग, बिकॉज एटलीस्ट पीपल विल रिमेंबर ऑफ मी विद समथिंग. सो आई कुड, people could resonate with me, my character, and they can recognize me, the Panchnama girl, so I'm glad for that. Uske baad, my actual struggle started after the film, because all had our inhibitions, new director, new producer. I mean, Kumarji, though he's an old producer, but he was launching his son as a producer, Abhishek Pathak. And then it was a cast of 6 newcomers. So we thought, hoga nahi hoga, the film became a blockbuster cult. So uske baad, my actual struggle, I can say it's not struggle, but at least I had that little time when I was a little choosy about what I wanted to do henceforth, because my film did well. So I wanted to work on myself. So the little time I had, I tried to work on myself. I did an acting course. Yeah, it was an extensive course for 4 months. So I did that. I did my voice modulations and I tried and worked on myself. So I thought, if this is it, and if this is what I would really want to do and try, I should really be prepared. Yeah. Yeah, so. So that means it's not a cup of cake, but you are worth it. So, Ishita ji ke baare mein ek cheez bahut famous hai ki wo travel buff hai, right? Travel buff to nahi kahungi, but I do like traveling. Actually, more than traveling, I like holidaying. So if you have, because the schedule is so hectic sometimes, and especially I'm Delhi, Bombay, because my family's in Delhi. Okay. So the little time I have off,
आई टेक अ फ्लाइट एंड गो बैक टू बी विद माई फोक्स. सो अगर कभी वक्त मिलता है सो आई ट्रैवल विद माई फैमिली, आई ट्रैवल विद माई सिस्टर, शी इज़ माई लाइक ट्रैवलिंग कंपेनियन. तो हम कभी कभी छुट्टियाँ ले लेते हैं. सो यू आर हाइडिंग समथिंग बिटवीन दिस, मतलब बॉयफ्रेंड्स एंड समथिंग रिलेशंस इवेंट्स ऑल दैट. चाहिए बॉयफ्रेंड कोई अच्छे लड़के. आई थिंक ऑल द गाइज आई थिंक सो बिजी वर्किंग, सो एम आई, दिस नो टाइम फॉर बॉयफ्रेंड. बट या आई एम प्रीटी मच ओपन फॉर लव इफ इट हैपेंस. या सो व्हाट लव मीन्स टू यू? ओ गॉड, it's so love. I think so is the most beautiful feeling one can experience in life. I think so nothing makes sense if you don't have somebody to share it with. So like even if things are working brilliantly in your life, you want to come back home to someone, you want somebody to care for you, and you want someone to love you back the way you want to love them. So I think so, yeah, it's a feeling that makes you complete, makes you content and complacent. All male fans of Ishita, please be notice. Mention kiya jaye. So Ishita, ek cheez aur, jaise hum log bahut kuch jante hain aapke bare mein, padha ki aap bahut choosy hain until aapne 3 block, matlab 3 films ki, but blockbuster. Actually, main itna choosy bhi nahi hu, but you know, honestly, if I have to say, if I may say, it's very difficult to be choosy when you don't have work, because I was offered films that I didn't want to be a part of, and I was waiting for the films that never came to me. Okay. So I tried to be patient and tried to wait that there should be, like, I should be associated with work that excites me. Okay. And what was coming to me was maybe not exciting me enough. So I wouldn't say I was choosy, but yeah, I took my time to be in the films that really, like, I think so, I wanted to be a part of. तो आप टीटू की स्वीटी तो हैं, बट व्हाट्स योर निकनेम? मेरा एक्चुअल निकनेम किट्टू है. किट्टू, ओके, इट्स वेरी फनी एक्चुअली. सो ये कहाँ से, मतलब ओरिजिनल होते हैं ना, डुगू, किट्टू, टीटू, बिट्टू, निकनेम्स ऐसे ही होते हैं. आई थिंक सो दैट्स व्हाई दे कॉल निकनेम्स. ओके, तो हम इशिता जी जो हैं अभिनेत्री हैं, और पूर्व में वो एक एंटरप्रेन्योर भी रह चुकी हैं, और कॉमर्स और ये सब सबके बीच में कोई ऐसी चीज़ जो आपका शौक हो, आप करती हो, जिसके बिना आप सोचते हो नहीं, आई एम इनकम्प्लीट विदाउट इट? फर्स्ट ऑफ ऑल, आई एम नॉट एन एंटरप्रेन्योर. माई डैड इज एन एंटरप्रेन्योर. सो ब्रीफली, व्हेन आई वाज स्टडिंग, व्हेन आई वाज डूइंग बिजनेस, आई थॉट इवेंचुअली, लाइक वो था ना, वो घोड़े की तरह एक ही होता, तो कुछ इतना था तो बस लगा कि अब पढ़ाई कर लिए, बिजनेस कर लिए, कुछ नहीं है तो पापा का बिजनेस करेंगे. सो ब्रीफली आफ्टर माई ग्रेजुएशन, आई डिड वर्क विद माई डैड. सो आई वॉज जस्ट ट्राइंग टू, आई यूज टू सिट विद द सी ए एंड ट्राई एंड डू अकाउंट्स, एंड दैट्स व्हेन आई रियलाइज ये मुझे ये मेरी बस की बात नहीं है. मतलब समथिंग दैट आई कुड डू बट आई डिडंट वॉन्ट टू, इट वॉज नॉट. सो समथिंग दैट रियली गेट्स मी इन टू द मूड एट एनी टाइम is dancing. मतलब आई एम नॉट अ ट्रेंड डांसर, बट आई एम सो कॉन्फिडेंट कि आप 100 लोग सामने बैठे हो और मुझे बस कोई, इनफैक्ट बचपन में जब हमारे फैमिली पार्टीज होते थे, तो जब मतलब मम्मी पापा कहते हैं जाओ नाचो, तो वी यूज टू, लाइक आई यूज टू बी सारे फैमिली फंक्शन में, आई यूज टू बी द ओनली किड अमंगस्ट ऑल द ब्रदर्स एंड सिस्टर्स जो नाच रही है, नाच रही है. जब बड़े हो गए ना, तो ऑब्वियसली यू हैव टू बी सुआव एंड मैच्योर, एंड यू हैव टू रियली बिहेव, यू हैव टू बी एन एलिगेंट लेडी. सो बट अंदर से तो मेरा चुल होता था, तो सब नाच रहे हैं, आई यूज टू लाइक नज माय मॉम कि मुझे कोई बुला नहीं रहा उठाने के लिए, मुझे कोई बोले, कोई फोर्स तो करे कि नाचो जाके, मैं ऐसे कैसे जाके नाचना शुरू कर दूँ. सो माय मॉम यूज़ टू से जस्ट बिहेव, जस्ट शट अप नाउ, यू ग्रोन अप, यू नॉट सपोज टू बिहेव लाइक दैट. तो बट मुझे इतनी चुल मचती थी ना, है ना, मॉम यूज़ टू से किसी को बुलाती थी, यार इसको उठा के ले जाओ, ये मेरी जान खा जाएगी. सो आई यूज़ टू बी दैट किड. तो ठीक है, एक चीज़ हमें मिल गई कि इशिता जी को जो है डांस बहुत करना पसंद है. आर यू इंटरेस्टेड इन लिटरेचर और समथिंग एल्स? I'm not an avid reader, but yes, I do read books, not so regularly, but something that I find interesting, and if I have time, I indulge in reading. Okay, which type of book you do like to? Inspirational, like I've read, so as I said, I'm not an avid reader. I've read Secret, I've read Great Expectations, I've read Pride and Prejudice, I've read 50 Shades of Grey. All 3 volumes. इशिता, जो जो लड़कियाँ हैं, नॉट इन ओनली मुंबई, देश में जो
लड़कियों की जो ख्वाहिशें हैं, जो सपने हैं, उनमें कई चीज़ें बाधाएं बनती हैं, ऑब्स्टिकल्स बनती हैं. लाइक मतलब कभी तो उनके फैमिली, मतलब बहुत से ऐसे जगह हैं जहाँ पर फैमिली ही उनको रिस्ट्रिक्ट करती है. माँ मानती है तो पिता नहीं मानते हैं, पिता मानते हैं तो माँ नहीं मानती है, और दोनों मान जाते हैं तो रिश्तेदार नहीं मानते हैं, रिश्तेदार नहीं मान जाते हैं तो समाज नहीं मानता है, है ना. ऐसी भी कई, पूरे हमारे देश में ऐसी कई जगह हैं जहाँ उनके बड़े बड़े ड्रीम्स होते हैं, उनके अंदर एबिलिटी होती है, लेकिन वो कुछ कर नहीं पाती. तो ऐसे समाज के लिए, बीइंग दैट अ सक्सेसफुल लेडी, व्हाट वुड यू लाइक टू से? आई एम स्टिल ट्राइंग टू गेट टू द स्ट्रगल, लाइक टू द सक्सेस दैट आई रियली विश फॉर माय सेल्फ, बट बीइंग अ पार्ट ऑफ द जर्नी एंड ब्रेकिंग थ्रू एन इंडस्ट्री वेयर आई हैड नो कॉन्टैक्ट्स, आई हैड नो कनेक्शंस, आई हैड नो हेल्प, आई हैड नोबडी टू गाइड मी. सो येस, आई कैन से समथिंग. आई थिंक सो आई वुड लाइक टू टेल ऑल द गर्ल्स एंड ऑल द बॉयज हु एक्चुअली एस्पायर to do something they really want in life is, I think the family support is actually quite a must. Agar aap kisi ko force karte hain kuch karne ke liye jinme uska interest nahi hota hai, so eventually the person gets, is, does not put their heart and soul into it. And is the reason, ek film bhi hai, ispe there's a no-brainer for it. There's a film, Three Idiots, ki kaabil bani hai, aur kaabil banda usi mein banta hai, जिसमें उसकी रुचि होती है, जिसमें उसका इंटरेस्ट होता है. सो आई थिंक सो फॉलो द बीट ऑफ योर हार्ट. इफ़ यू रियली फील लाइक समथिंग पैशनेटली फॉर एनी थिंग इन लाइफ, हमारे स्पेशली इंडिया में होता है इंजीनियर बनो या डॉक्टर बनो या चार्टर्ड अकाउंटेंट बनो, बिकॉज यू नो इट्स अ प्रॉपर जॉब, इट्स अ वाइट कॉलर जॉब, बट इट्स नॉट एक्चुअली दैट. इवन अ राइटर इज़ अर्निंग एज मच एज इवन एन इंजीनियर वुड नॉट, और इवन अ कोरियोग्राफर, इवन अ पेंटर. सो अगर किसी चीज़ में आपकी इतना दिल से रुचि है, आई थिंक सो यू शुड जस्ट ब्लाइंडली गो एंड परस्यू इट, बिकॉज इफ़ यू पुट सो मच ऑफ योर सेल्फ इन टू इट, सो उसमें आप काबिल बनते हैं, और जब काबिल हो जाते हैं तो कामयाबी पीछे आती है. काबिल बनी है, सफलता खुद ब खुद आपके पीछे, बाबा श्री राजकुमार हिरानी जी ने कहा है. बट आई फील लाइक ब्यूटी विद ब्रेन, लिटरली इशिता, लाइक मतलब हम एक्सपेक्ट बहुत कम करते हैं एक जो सो कॉल्ड, नहीं सो कॉल्ड ये सेटअप बना हुआ है माइंड से, स्पेशली इन इंडिया. लाइक मतलब ये तो नाच गाना वाला सीन है, बट उनको ये समझ नहीं आता कि इसके लिए किस विचारधारा पर जाना होता है, खुद को किस माइंड सेट में ढालना होता है, इसके लिए बहुत सारी चीज़ें होती हैं. दूसरी चीज़, मैं पता नहीं कि थोड़ा सा सोशल हो रही हूँ आपके साथ, बिकॉज आई थिंक कि आप वो विचारधारा भी रखती हैं, आपके अंदर एक वो सेंस ऑफ थिंक है कि अपने देश के बारे में, अपने समाज के बारे में यू आर अवेयर ऑफ दैट. सो मतलब लड़कियों के लिए इन मुंबई, ना मुंबई आ जाते हैं, मुंबई में कई आरोप लगते हैं, लाइक मतलब कास्टिंग काउचेज एंड रोल को लेके, एंड हम लोग कई सारे रिपोर्ट्स, आई थिंक इट्स मे बी रूमर और नॉट, आई डोंट नो, बट आपने क्या इवन अ सिंगल ऐसा कुछ सिचुएशन फेस किया है, लाइक कास्टिंग काउच, व्हेन यू फील एम्बैरस्ड? Embarrassed in what sense? Like you, what in the, someone try to molest you, and someone like to like think yaar offer you something and like that. Thankfully, touch wood, I have not been molested, or I'm quite hard like that. So कोई कोशिश करे तो मैं शायद band बजा दूँ उसकी. हाँ, लेकिन इतनी, I think so वो time चले गया when you're the abla nari. But हाँ, having said that, I think so. Not just in Bombay, but there are people in life that misleads you. जो बोलते कुछ और हैं, निकलते कुछ और हैं. Even in this industry, कभी आपको बहुत लोग मिलते हैं जो बोलते हैं हम ये करेंगे, हम वो करेंगे, हम वो करेंगे, and eventually they're talking about everything but not coming to the point. So लोग होते हैं ऐसे, मैंने सुना है उनके बारे में, personal experience ऐसे ज़्यादा नहीं करा है, लेकिन कास्टिंग काउच लकीली आई कुड नॉट, लाइक आई डिड नॉट हैव टू गो थ्रू इट, क्योंकि गॉड विलिंग आई वॉज फॉर्चुनेट इनफ कि मुझे दिल्ली से ही पहली फिल्म मिल गई, और क्योंकि मेरी पहली फिल्म एक ब्लॉकबस्टर हो गई, सो आई गॉट एलिमिनेटेड फ्रॉम दैट एंटायर कैटेगरी जो कास्टिंग डायरेक्टर्स और जो फेक कास्टिंग डायरेक्टर्स होते हैं, जो एड फिल्म्स और सीरियल्स और फिल्म्स के बहाने आपको बुलाते हैं, टाइम वेस्ट करते हैं और इधर उधर की बातें करते हैं. I've heard from a lot of people, because I've stayed in this industry and I have people working, struggling also so much, so as to say. So yes, I think so. People, but I really feel कोई ज़बरदस्ती नहीं करता है.
मुझे ऐसा लगता है. आई माइट नॉट हैव बीन आई एम नॉट सेइंग ऐसा नहीं होता होगा, होता होगा, लेकिन मेरे सुनने में नहीं आया. आई थिंक सो लोग ऑफर करते हैं, वो आप पे है कि आपको कैसी किस पाथ पे आगे परस्यू करना है. और मुझे ऐसा लगता है जो ऑफर करते हैं वो कभी काम नहीं करते. वो कभी जिनको काम करना होता है दे मीन बिजनेस. सो पीपल हु आर ऑफरिंग, पीपल हु आर वेस्टिंग अ टाइम, दे आर एक्चुअली मिस गाइडिंग यू. So yeah, I think so. You should refrain from people like these. My viewers see that the bold and blunt Ishita right now. Upcoming plans क्या हैं future में? मतलब कौन-कौन सी फिल्में आपने sign कर ली हैं or whatever you are going to do? मेरी एक फिल्म मैंने last year complete करी थी. So that film was it was quite a big like long schedule. So वो complete होते होते we are looking for an 18th October release, guys. The film is called Yaram and you'll be seeing me with Pratik Babbar and Siddhant Kapoor. And it's a rom-com comical drama. सो इट्स अ फन फिल्म, हमने बहुत मस्ती में बनाई है. तो लेट्स सी, तो ये फिल्म तो आ रही है अभी और एक फिल्म मैं और शुरू करने वाली हूँ अगले महीने, बट आई कैन टॉक अबाउट इट राइट नाउ क्योंकि उसकी ऑफिशियल अनाउंसमेंट नहीं हुई है. बट व्हेन इट इज़ आउट देन प्रॉब्ली आई कैन टॉक अबाउट इट फॉर दैट इन नेक्स्ट मंथ टू. सो इशिता, लास्ट क्वेश्चन, मतलब अगर आप एक्ट्रेस नहीं होती तो क्या होती वो मुझे पता ही, बहुत बोरिंग सा क्वेश्चन है बट आई स्टिल आस्किंग. मतलब होता है एक्सटिंक्ट वर्क करता है कि मेरे अंदर का जो एनिमल एक समथिंग वर्ड यूज़ होता है कि व्हाट्स योर गॉड एनिमल आर समथिंग आई डोंट नो, वो क्या है आपके अंदर. और दूसरी चीज़ कि जो जितनी भी बॉलीवुड फिल्म्स हैव यू सीन, कि कोई ऐसा कैरेक्टर, कोई फीमेल कैरेक्टर आपको हिट किया हो गया, ओ माई गॉड काश ये मुझे मिल जाता और मैं ऐसा ही करती तो मुझे बड़ा, मैं बहुत अपने आप को नसीब वाली समझती, लाइक दैट. कितने कैरेक्टर्स हैं, मतलब ऐसे तो मुझे हर फिल्म लगता है ओ शिट ये मुझे करना है, ये मौका मिल जाए तो, मतलब हर दूसरी फिल्म देख के मुझे लगता है इसमें मैं क्यों नहीं थी, मुझमें क्या कमी थी, आई कुड हैव इजीली डन दैट. सो देयर लॉट ऑफ फिल्म्स, बट जो कल्ट फिल्म है जिनके जो मैं बार बार देखना चाहती हूँ एंड आई रियली लाइक, आई थिंक सो कयामत से कयामत तक, दिल, 90s, बिकॉज आई वॉज द 90s किड. सो प्रॉब्ली वो जो फिल्में देख के बड़ी हुई हूँ, खुदा गवाह, एंड आई एम अ वेरी बिग फैन ऑफ विजयंती माला. आई थिंक सो शी वॉज सुपर्ब एक्टर विद अ लॉट ऑफ फिल्म्स. सो मैंने प्यार किया एंड DDLJ, The list is endless. ये तो उस दौर की बात हो गई. इस दौर में कोई ऐसी फीमेल एक्ट्रेस जिनको आप फॉलो करते हो या जो आपके लिए एक आइडल हो, लाइक द करंट लॉट, आई लाइक प्रियंका चोपड़ा, दो आई थिंक सो शी इज जगलिंग क्वाइट लॉट ग्लोबली, बट आई थिंक सो द वे शी प्रेजेंट्स हरसेल्फ, द वे शी पुट्स हरसेल्फ आउट, शी इज बिकम सच अ स्ट्रांग पर्सनैलिटी दैट इट इज इंस्पिरेशनल. सो आई रियली लाइक हर, आई लाइक वॉचिंग हर इंटरव्यूज, आई लाइक वॉचिंग हर टॉक. बहुत सारे फैंस हैं, बेसिकली वी आर फ्रॉम दिल्ली, सो दिल्ली के तो बहुत ज़्यादा व्यूअर्स हैं हमारे पास, एंड योर पेरेंट्स ऑल्सो बिलोंग्स टू दिल्ली, राइट? या यू आर फ्रॉम दिल्ली, सो दिल्ली फैंस के लिए व्हाट वुड यू लाइक टू से लास्टली? दैट आई मिस यू गाइज एंड आई मिस होम एंड या दिल्ली इज, आई थिंक बॉम्बे इज ग्रोन ऑन टू मी but Delhi is still close to my heart because it's my home and yes, I think so. All you guys keep having fun, keep enjoying and keep living it up. मैं अक्सर जब अभिनेत्रियों से बात करती हूँ या मैं सोचती हूँ उनकी लाइफ स्टाइल के बारे में, आई वॉज थिंकिंग इनकी इतनी एक्सपेंसिव लाइफ स्टाइल होती है, इस वो क्या ग्राउंडेड होते हैं और नॉट, बट आई फाउंड दैट इशिता इज सो ग्राउंडेड एंड वेरी बोल्ड टू से एंड टू टॉक अबाउट एवरी सब्जेक्ट एटलीस्ट. सो इशिता, इट्स अ रियली प्लेजर टू मीट यू, इट्स वेरी प्लेजर टू टॉक विथ यू. थैंक यू सो मच. लाइक वाइज थैंक यू सो मच फॉर हैविंग मी ऑन दिस शो एंड जल्दी मिलेंगे. Thank you.